من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محترم مہمان خصوصی، محترم ناظرین پروگرام اور محترم سامعین، اسلامی بینکنگ کمیٹی کی ایک دو سادہ رپورٹ ہے جس کا تذکرہ آپ کے سامنے آئے گا. اس میں ٹائٹل پر ایک قرآن کریم کی آیت کوٹ کی گئی ہے اور اسی آیت کو بیس بناتے ہوئے میں آگے بڑھوں گا. قرآن کریم کی آیت ہے، بتا دوں تو صبح امبادہ کو نتی جات دام لکھوں قیامہ. اے لوگو، تم اپنے مال کو ناگار لوگوں کو مت دو، وہ مال جو کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے قیام زندگی کا ذریعہ بنایا ہے. اس میں ایک لفظ استعمال ہوا ہے صفحہ، اس کا تمام ہی مفسرین نے ترجمہ کیا ہے نادان لوگ، لیکن میں اس کا ترجمہ صحیح سے جو ہے جو مفہوم نکلتا ہے وہ ناکارہ کر رہا ہوں. اور ناکارہ میں نادان بھی ہوتے ہیں، بے علم بھی ہوتے ہیں، ناکارہ بھی ہوتے ہیں اور بے ایمان بھی ہوتے ہیں. یہ کیونکہ صفی کے جو معنی آتے ہیں اس میں تمام مفہوم پوشیدہ ہوتے ہیں. اسی کے لیے اس کے تقابل میں قرآن کریم میں جو تذکرہ آیا ہے حضرت یوسف علیہ السلام کا، تو جب انہوں نے مملکت کے خزانے دیے ہیں تو اس میں انہوں نے جو سوال کیا ہے کہ اے بادشاہ، مجھے زمین کے خزانے ہیں یا ریسورسز ہیں میرے حوالے کر دے. پھر اس کے بعد جو انہوں نے اپنی کیپیبلٹی بتائی ہوا کہ میں حفیظ اور عظیم ہوں، یعنی میں اس کی حفاظت کروں گا اور مجھے جانکاری بھی ہے اس کی. تو یہ جو حفیظ اور امین کے مقابلے میں جو یہ دو صفتیں ہیں، اس کے مقابلے میں جو چیز آئے گی وہ صفی آئے گی، یعنی یہ کہ نہ وہ حفاظت کر سکے، نہ وہ امین ہو اور نہ وہ عظیم ہو. تو اسی لیے میں نے ترجمہ اس کا یہ کیا ہے. ہماری جو پوری گفتگو ہوگی وہ یہی ہوگی کہ اس میں دنیا کا جو نظام چل رہا ہے، کیونکہ اس میں صفحات کا پہلو نمایاں ہے، اسی لیے تمام دوری آ رہی ہے. اسی سلسلے میں ہم آپ کے سامنے مختلف پہلو بھار کے پیش کریں گے. مثال کے طور پر ہم آپ جانتے ہیں کہ جو دنیا کی تصریح ہوئی ہے اس کی بنیاد روحانیت اور مادیت کی بنیادی، اس کی جو بنیاد ہے وہ روحانیت اور مادیت، جہاں ایک پہلو تک جائے گا وہیں صفحات کا پہلو نمایاں ہو جائے گا. اسی لیے آپ دیکھیں تاریخ، اگر میں ابتدائے آخری سے شروع کرتا تو بہت لمبی ہو جائے گی، کیونکہ جس پہلو کو مجھے ابھار کے پیش کرنا ہے وہ یہ کہ جو آج سرمایہ دار نظام ہے اور اس میں ظالم اور سہمیت کا جو پہلو ابھرا ہوا ہے اس کو ہائی لائٹ میں کروں گا. تو اسی پہلو کو، اسی کے بیک گراؤنڈ کے پڑھی جاتے ہوئے میں اپنی بات پیش کر رہا ہوں آپ کے سامنے. یہ بائبل میں جو باب ہے، اس باب میں چیپٹر نمبر 32 آپ دیکھیں گے 32، تو اس میں آپ ایک بات یہ دیکھیے کہ جب بنی اسرائیل مصر سے نکل رہے ہیں تو نکلتے ہوئے وہ اپنے پڑوسیوں کے زیورات، ان کا سونا اور چاندی لے کر کے جا رہے ہیں اور ان کو دھوکہ دے رہے ہیں. ظاہر ہے یہ تو کہا گیا ہے کہ حضرت ہارون نے ایسا کیا، یا یہ کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اسے کہا، یہ ایسا نہیں ہو سکتا، یہ تو بات نہیں کہاں کسی نے کڑی گئی. لیکن آپ دیکھیں یہ جو سامنے آپ کے سامنے آیا کہ ہارون نے بچڑا بنایا اور بچڑا بنانے کے بعد اس میں اس کو خدا بنا دیا. تو بنیادی وجہ یہ ہے کہ دنیا کا جو نظام ہے اس میں جو بنیاد بنتی ہوئی ہے کہ سب سے پہلے جو سرمایہ ہے وہ چند ہاتھوں میں آ جائے اور اس کے بعد وہ جب ہمارے ہاتھ میں آ جائے گا تو اس پر ہم جیسے چاہیں اس کو یوٹیلائز کر لیں. تو یہ اصل تصور، کیونکہ یہ حضرت ہارون کے بارے میں بیان دیا گیا ہے، جبکہ جو سامری، اور سامری کے بارے میں آپ یہ جانیں کہ سامری جو تھا وہ اصل میں منافق تھا اور وہ دشمن تھا اسلام کا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کا. جو قرآن کریم میں اس کا تذکرہ آیا ہے وہ میں آپ کے سامنے روایت بھی کوٹ کروں گا آگے جا کر کے. تو اس میں وہ چیز دیکھی کہ اس نے لوگوں کا پیسہ جمع کرنے کے لیے سونا جمع کیا اور اس کا بچڑا بنایا. تو پرستش کرنا مقصود پیدا نہیں تھا، اصل جو مقصود تھا وہ یہ کہ یہ سونا میرے پاس آ جائے، جو کچھ بھی سونا ہے، تو اس لیے سب سے پہلے وہ سونا دے کے نکل دے. اس لیے وہ آپ دیکھیں اس کے بعد یہ ہے کہ تم بنی اسرائیل کے پاس جاؤ اور ان کے بعد جو ہے تم ایجپشنز، اس طرح سے تم جو ہے ایجپشن کو جو ہے تم دھوکہ دے دو گے. یہ اس کے بعد چیپٹر 32 میں دیکھیے اسی پہلو کو ابھار کے پیش کرایا ہے. اس کے بعد آپ آگے بڑھیں
ये जो मैं पहले आपके सामने पेश कर रहा हूँ उसकी बुनियादी वजह यह है कि जो आज दुनिया के अंदर जो हम कहा करते हैं कि ये जो पूरा जो मालियाती निजाम है इसकी तबाही और बर्बादी की वजूहत क्या है, उसकी तबाही और बर्बादी की वजूहत यही है कि जो इसकी जो दूसरी आयत है, पहली आयत मैंने आपके सामने पेश की थी, वही कि कहला यकून दूला बहला दरमियान यकून, ऐसा ना हो कि पूंजी और दौलत चंद लोगों के हाथ में न रह जाए। तो आप देखें कि ये इसकी बुनियाद नहीं होती, इसीलिए जो आज दुनिया के अंदर आप जो तरह तरह के मसाइल देखते हैं, दुनिया के अंदर अपने मसावत देखते हैं, इस्तेहसार देखते हैं, एक्सप्लॉयटेशन देखते हैं और तरह तरह के मसाइल, फ्यूल शॉर्टेज, ग्लोबल वार्मिंग, ओवर फिशिंग, फूड क्राइसिस, एनर्जी शॉर्टेज, ओजोन डैमेज, ओशन पॉल्यूशन, अगर जो मसाइल हैं कहा जाता है, इसकी वजह यही है कि चूंकि जो लोग इस निजाम को चला रहे हैं वो इन तमाम क्राइसिस को पेश करते हैं और इस क्राइसिस को जो है वो पैदा करते हैं। इसीलिए इन यहूदियों के बारे में अगर आप खास तौर से देखेंगे, सरमायेदारों के बारे में, सिर्फ यहूदियों का नाम होता है आगे, यहूदी किसी तरह से बनता है क्योंकि यहूदी वो कौम है जो शैतान को सबसे ज्यादा महबूब और अल्लाह को सबसे ज्यादा महबूब है, इसीलिए सैम्बोलिक अंदाज में उनका नाम दे रहे हैं क्योंकि उनके साथ जो लोग भी मादे परस्त होते हैं या ये इस इस्तेसादी निजाम का हिस्सा होते हैं वो इसमें सब में इन्वॉल्व होते हैं। इसीलिए आप देखें कि हदीस इस्लाम की जो शख्सियत है वो कोई जो शख्सियत में जो उभरा उभरा जो पहले हुए उनके अंदर जो लताफत, उनके अंदर जो मुद्दत, जो रहम और जो शफ़त का पहलू था वो पूरी शख्सियत में उभरा रहा था क्योंकि हर नबी की खास खसूसियत थी, उसका एक खास मकाम था। लेकिन आप देखें कि जब वो एक मावत में पहुँचते हैं तो वहाँ देखते हैं कि कुछ लोग मनी एक्सचेंजर्स उस इबादतगाह के अंदर आपस में लेन देन कर रहे हैं, तो वो फौरन एकदम वायलेंट हो जाते हैं और उनको मारते हैं और कहते हैं ये अल्लाह का घर बट ही है मैगी देन आप थी, तुमने इसे चोरों की खो बना रखा है। और उसके बाद क्या बात देखिए कि उसके बाद जो पुलिस थे यही के जो मनी एक्सचेंजर थे या ये जो जमाने के यहूदी थे सरमायेदार यहूदी इस्तेसादी यहूदी दे माइट डिस्ट्रॉय हिम, उन्होंने ये तान दिया, ये तय कर दिया कि आप इनको तबाह बर्बाद कर देना, खत्म कर देना। उसके बाद जो पूरी तारीख हुआ मालूम है कि यहूदियों ने किस रस्म के बारे में साजिश की। मादियाती निजाम के सिलसिले में एक पहलू और उभार गया जो पहलू आया था इशारा था, तो ये कि बुनियादी वजह यह होती है कि दौलत को अपने कब्जे में कर दो किसी तरह से करते हो और फिर कैसे कैसे तरीके होते हैं। इसीलिए आप देखें कि जब हज़रत मूसा उस कुरान में इसका तस्करा है कि कालू ऐसा नहीं था कि हम वायदाफी नहीं की थी, लेकिन हुआ ये था कि हम हमारे पास भी ये जेवरात थे, हम जरा बोझ लग गया था हमको, तो हमने कहा कि उतार पर उतार के फेंकते हैं महफूज रहेगा। यही बात आज की होती कि साहब आपके पास ये दौलत है, आपके पास रहेगी तो खतर रहेगी, इसलिए आप महफूज से महफूज हालों में इसको दे दें। तो वही बात है तामरीन ने उनको बताई थी, तामरीन ने भी यही पहलू, तामरीन जो था उसमें फिरौन का यही कि दुश्मन जो बनी इसराइल थी दुश्मन ने जो इस्लाम थे उसमें का एक ग्रुप था जिसने शैतान को शैतान भी जो पूजा करता था और शैतान की पहलू और शैतान ने उसको उसमें छोड़ा था और फिर शैतानी क्योंकि शैतान अपना फिजिकल जो उसका पहलू है उसको भी बनी वो उसको भी जो है वो कहीं ना कहीं दिखाता है किसने के अंदाज में, तो इसीलिए उन्होंने बछड़ा बनाया और सर उसकी एक जो है शक्ल पेश की। उसके बाद फिर एक दूसरे पुराने गरीब की गायक देती है वही वही इसी पहलू को बात पेश कर रही है कि वलम्मा सुकिता फी अयदीहिम जब सोना उनके हाथ से निकल गया वही बात सफीहन वाली बात और वो देखे उनको गुनाह कर दिया गया तो अगर अल्लाह ने हम पर रहम न किया तो हम जो है फासिरीन में सो जाएंगे। खसारा का लफ्ज आता है उसी जाता है खसारे का लफ्ज माजियात मुकदमे में आता है हम खसारे में जाएंगे वही पहलू और वही पहलू उसने कहता राज हो रहा है कि मनी और जो जर है वो एक खास तबका जो है देखा जा रहा है और कम से कम लोगों के पास वो दौलत आती जा रही है। आप देख रहे हैं अब जो है दुनिया के सामने इसी जमाने में जो है बार्टर सिस्टम था उसके बाद फिर गोल्ड और सिल्वर में एक्सचेंज हुआ करता था उसके बाद आपने देखा कि पेपर करेंसी आई पेपर करेंसी के बाद फिर आज हम देख रहे हैं कि डिजिटल करेंसी आपके पास कुछ नहीं है आपके पास सिर्फ अकाउंट नंबर है आपका नंबर बल्कि वो भी आप पहले लोकल हुआ करता था आईबान इंटरनेशनल जो यानी कि जो नंबर दिया जा रहा है उसकी बुनियाद पर आपके पास कुछ नहीं है वो कहीं भी आप एक्सचेंज करेंगे कहीं भी आप करेंगे मालूम हो जाएगा आपको बल्कि बड़े लतीफे की बात यह है कि हरम के अंदर यानी कि हरमैन में
जहां पर कोई गैर मुस्लिम दाखिल नहीं हो सकता, एक मुसलमान दूसरे मुसलमान से खरीदो फरोख्त करता है, तो जब वो खरीदो फरोख्त करता है एटीएम के जरिए, तो आप देखें कि उसका फायदा उस यहूदी को या उस सरमायेदार को न्यूयॉर्क में बैठे हुआ है या जो कहीं लंदन में बैठे हुआ उसको पहुंच जाता है, जबकि आप हरम के अंदर और हरमैन के अंदर वहां पर हुदूद हरम में आप खरीदो फरोख्त कर रहे हैं। ये अंदाजा कीजिए किस तरह से जो है ये एक खास तबका जिसको कुरान करीम में भी पेश किया गया और तौरात में भी और फिर बाइबल में भी और इंजील में भी, हमने ओल्ड टेस्टामेंट और न्यू टेस्टामेंट में पहले हुए आपके सामने ऊपर उभार के पेश किया गया। आप ये देखिए कि ये चूंकि जो खास तबका है यहूदियों का तबका, ये जब से भी शुरू से लेकर के अब तक और ये जो सामरी की औलाद है इस पहलू को, यानी कि ये तरह तरह से साजिशें करके ये किस तरह से दुनिया के निजाम पर और खासतौर से मालिक निजाम पर छाए हुए हैं, आप देखिए ये वर्ल्ड ज्यादा आपके सामने वर्ल्ड ज्यादा आप देखें कि इसमें कोई भी जो करेंसी होती है वो उस मुल्क का की जो सिंबॉलिक चीजें होती हैं उसको रिप्रेजेंट करती है। लेकिन आप ये देखिए कि वर्ल्ड ज्यादा पर ये एहराम मिस्र और पिरामिड और उसके ऊपर एक आंख देखिए, वो आंख क्या है, यानी कि आज सींग आई कि हर चीज चेक कर रहे हैं आपकी और आपको कैसे चेक कर रहे हैं कि आपका पैसा कहाँ है और आपको भी चेक कर रहे हैं ये आंख कहाँ है, कब से निजाम आया, ये आज में नहीं है, ये तकरीबन 1700 कुछ में ये बंडाला की जो है करेंसी बनाई गई थी। और उसके बाद ये लोग हैं इसकी तहरीक करते रहते हैं कि मैसोनिक सील ऑफ अमेरिका, यानी इसमें आप देखें कि एहराम मिस्र की तस्वीरें हैं और इसमें जो लिखा हुआ है यानी इवोस आर्डो सेक्युलरम, यानी इसके माने आते हैं जो लोगों ने तहरीक किए कि इवोस के माने आते हैं कि ऑर्डर माने ऑर्डर और इवोस मतलब न्यू ऑर्डर यानी कि न्यू वर्ल्ड ऑर्डर जिसे हम कह सकते हैं, यानी कि इसके बाद जो लफ्ज है वो यानी कि हर जमाने के लिए इसमें इसकी तफसीलात हैं और बड़ी इसमें जो तहकीकात लोगों ने की है इससे अंदाजा होता है कि किस तरह से यानी ये मैसोनिक सील है। एक तरफ से आप देखेंगे इससे पहले ये आप देखेंगे ए और एस और एन और एम, एक तरफ मैसून बनता है, एक तरफ एंशियंट ऑर्डर नोबिल्स मिस्टिक श्राइन तमाम चीजें इसमें बनती हैं और ये उससे लगता यह है कि जिस तरह से इन्होंने सब यानी अमरीका जो बनाया था वो इन सरमायेदारों ने और इन यहूदियों ने बड़े इंटेंशन के साथ और बड़े वैसे के साथ बनाया था कि किस तरह से एक जगह ऐसी है जहां पहुंच सकते हैं और जाकर के हम अपने पूरे जो आदाय हैं उनको तकमील तक पहुंचा सकते हैं। और उसमें बुनियादी चीज जो है वो यही होती है, यानी पैसा भी होता है और वो तमाम जो खुराफात होती हैं और वो सफात उनके अंदर होती है। इसी के साथ आप देखिए कि ये जो पिरामिड है इसमें ये 666 जो बनता है, अगर आप न्यू टेस्टामेंट जाएंगे तो न्यू टेस्टामेंट में 666 जो है ये दज्जाल जिसका जिसे वो मसीहा कहते हैं जिसका वो इंतजार कर रहे हैं, ये 666 उसका जियोमेट्रिकल जो उसका फॉर्म है ये वो है, जिसे मैं न्यू टेस्टामेंट में इसको देख रहा था कि तफसीलात थी उसमें पूरी कि जिसका वो इंतजार कर रहे हैं कि एक मसीहा आएगा और आकर के ये खत्म कर देगा और ये हमारे हाथ की दुनिया होगी, तो 666 उसी से मुकाबले देंगे। उसके बाद जब हम आगे बढ़ते हैं तो उसके इस पहलू को भरने का है वो ये कि ये जो अमरीकन डॉलर है और अमरीकन डॉलर से पहले जिस पहलू को भरना वो ये कि असल में ये जो बैंकिंग का सिस्टम था ये नियम आया कैसे, बैंकिंग का सिस्टम को आप इस तरह समझिए यूरोप के अंदर सबसे पहले यहूदियों की और खासतौर से एक फैमिली है रोथशाइल्ड फैमिली, रोथशाइल्ड फैमिली इसके बारे में आप जानते हैं कि ये रोथशाइल्ड फैमिली जो थी असल में ये फ्रैंकफर्ट में पैदा हुई थी 1743 का जमाना है ये और वहां पर और हकीकत में ये रोथशाइल्ड फैमिली जो कि ज़ायनिस्ट हैं और सबसे ज्यादा नुमाइंदा है इस ये असल में यहूदी नहीं है, यहूदी यानी कि इस मामले में कि ये बाई बर्थ यहूदी नहीं है बल्कि बाई बर्थ ये लोग जॉर्जिया से आए थे, इन्होंने अपने आप को कन्वर्ट किया था यहूदियत में और आज जो 90% दुनिया के अंदर ज़ायनिस्ट हैं जो बुदराए आदम होते हैं और जो जो बाद में डील्स होते हैं जो दुनिया को लीड करते हैं वही ज़ायनिस्ट होते हैं, दावा ही करते हैं कि हमारी बाई बर्थ है, बाई बर्थ इनकी कभी नहीं है, यानी ये कि जो असल जो सेमिटिक है असल जो शामिल लोग हैं वो यहूदी ये यहूदी तो है ही नहीं वो बल्कि ये यहूदी तो जो कन्वर्ट हुए और कन्वर्ट होकर के फिर ये इन्होंने जो कब्जा किया दुनिया के अंदर। तो इसकी मिसाल ऐसा है कि एक शख्स ने इन लोगों में इनके बारे में आता है कि इन्होंने जुबान बोली और लोगों से कहा भाई जो कुरान करीम की बात आई थी बहुत झगड़ा था, हमने कहा ठीक है जमा कर दें, तो एक शख्स ने जुबान बोली और कहा कि तुम्हारे पास जो सोना है और तुम्हारे पास जो चांदी है और तुम्हारे पास जो सिक्के हैं सब मेरे पास ले आओ, इसके मुकाबले में मैं तुमको एक्नॉलेज करने के लिए तुम रसीद दे दूंगा और उस रसीद को लेकर तुम जाओ दुनिया में जहां भी जाओगे उसके बाद उसको जो है लोग एक्नॉलेज कर देंगे। अब होता क्या है, लोगों ने अपना सोना दे दिया है, एक वक्त ऐसा आता है कि जब आदमी क्योंकि हो सकता है कि एक आदमी वहां पर
उन्होंने $1,000 के मुकाबले रसीदें दे दी, और उनके पास जो सोना हो वो सिर्फ जो है $100 ऐसा इंसान है। और ऐसे दुनिया हो रहा है जो डेरिवेटिव वगैरह है, यही दुनिया चल रही है कि आपके को है असल में वो करेंसी है ही नहीं। इसीलिए इस्लाम में वह मजबूर को माना गया है कि जब तक वो चीज फिजिकल तरीके से हो नहीं उस वक्त आप उसको पेश नहीं कर सकते। तो यही हुआ कि लोगों ने अपना सोना दे दिया, उसके बाद उसने रसीदों से इशू कर दी। उसके बाद जब लोग उसके पास पहुंचे मालूम होगा, और यही यहाँ दुनिया में आज कर रहे हैं कि जब लोग बहुत से बैंक किसी बुनियाद पर बैंक बैलेंस होते हैं किसी बुनियाद पर कि लोग पहुंचते हैं उनके पास होता नहीं। इसी के बाद उन्होंने जो है उसके बाद फेडरल रिजर्व बैंक बनाया। फेडरल रिजर्व बैंक के बारे में ये पूरी आप किसी नहीं अभी आप उसको देखेंगे, फेडरल रिजर्व बैंक जो है ये फेडरल रिजर्व बैंक इस पर कंट्रोल अमरीका की हुकूमत का नहीं है। फेडरल रिजर्व बैंक पर कंट्रोल अमरीका की हुकूमत का नहीं है, बल्कि कंट्रोल जो है इसे रॉथरचाइल्ड फैमिली का और सरमायेदारों का है। क्योंकि हुकूमत के अंडर में रहकर के या हुकूमत के डिक्टेशन और हुकूमत के पावर में रहकर आसानी के साथ ये तमाम काम कर सकते हैं, इसलिए इसको अमरीका का कहते हैं। इसीलिए मैं आपको आगे बताऊंगा कि किस तरह से अमरीकन एडमिनिस्ट्रेशन ने और अमरीका के कुछ जो प्रेसिडेंट थे उन्होंने कोशिश की कि ये फेडरल रिजर्व बैंक पे हमारा कंट्रोल हो, उसके बाद उनका अंजाम क्या होगा और आज भी अंजाम क्या हो रहा। इसीलिए आप देखें कि इसमें जो पहलू है वो ये कि ये आप देखें कि जैक्सन के बारे में आता है कि एंड्रयू जैक्सन ये अमरीका का एक प्रेसिडेंट था, और इसने चाहा कि ये जो करेंसी है ये करेंसी हमारे पास आ जाए, हम इसको इशू करें, और ये इस इशू बनने के बाद हम जैसे चाहे इसकी वैल्यू बराबर करें। वजह ये थी कि यहूदियों ने और इस फैमिली ने ये नहीं कब्जा करने के बाद जैसे चाहते थे उसको डिवैल्यू करते थे, वैल्यू करते थे और उसको इन्फ्लेशन पैदा कर देते। और उसके बाद इन्होंने धमकी दी, उसके बाद उसने कहा था आई इंटेंड टू रूट यू आउट एंड बाई द इटर्नल गॉड आई विल रूट यू आउट। ये किसका एंडी जैक्सन था, एंडी जैक्सन की 1833 की बात थी 1833। और उसके बाद जो अंजाम हुआ वो ये कि उन्होंने क्योंकि बैंक ऑफ इंग्लैंड की यहूदी ने बनाया था और बैंक ऑफ इंग्लैंड भी सरमायेदारों ने बनाया था, यहूदी तो नाम दे रहा हूँ इसमें सरमायेदारों में, इस तरह के सरमायेदार होते हैं। आज यही होता है कि जो वर्ल्ड बैंक है, IMF है और जितने भी ये इदारे हैं और ये रिजर्व बैंक के तमाम इसमें हमारे यहाँ हिंदुस्तान में या हमारी किस मुल्क में आप जाएंगे होते हैं, उसमें वो जो जिम्मेदारी है लेकिन उसके पीछे जो है काम वही ध्यान कर रही होती है कि बस पैसा एक चीज़ों किस तरह से किस तरह से जो है दुनिया के अंदर एक तरह से जो क्राइसिस पैदा करो कि वो चीज़ हमारे पास आ जाए और वहाँ से निकल जाए। तो उसके बाद वहाँ पर क्रैश हो गया क्योंकि अमरीकन डॉलर को बैंक ऑफ इंग्लैंड ने एक्नॉलेज करना बंद कर दिया। तो बड़ा मशहूर क्रैश है अमरीका का जो 1834 वगैरह के दरमियान हुआ था, क्रैश बहुत मशहूर क्रैश है जो रिसेशन आ गया था दुनिया के अंदर अमरीका में खासतौर से, और उसको अपना जो है ये अभी वापस देना पड़ा था। इसके बाद आप देखें कि ये नाजीज़्म वगैरह ये भी इन्हीं की याद थी, इसी फैमिली की और इन्हीं यहूदियों की। अब्राहम लिंकन ने भी ये काम किया। अब्राहम लिंकन 1861 का जमाना है इसका, और इसने भी ये कहा था कि उसे खुशी हुई थी कि ये आर्डर ये जो यानी बैंक इशू करने का और डॉलर को इशू करने का इख्तियार मेरे पास है, तो उसको बड़ी खुशी हुई थी। और उसने कहा था कि वी गेव द पीपल ऑफ दिस रिपब्लिक द ग्रेटेस्ट ब्लेसिंग दे ओवरहेड देयर ऑन पेपर मनी टू पे देयर ऑन डेट। उसके बाद इब्राहिम लिंकन का अंजाम हुआ, आपको मालूम कि इब्राहिम लिंकन को खत्म कर दिया गया, इब्राहिम लिंकन को खत्म कर दिया। यही काम उसके बाद जॉन एफ कैनेडी ने किया था, और जॉन एफ कैनेडी की आज भी वो जो उसने डिग्री इशू की थी वो आज भी इशू वो डिग्री आज भी है वो, और कैनेडी सिक्के बड़े मशहूर रहे हैं। उसने कहा था कि ये जो पेपर मनी है कोई नहीं, उसमें इसके अगेंस्ट में कोई चीज होनी चाहिए, गोल्ड और सिल्वर जो इसके अगेंस्ट होनी चाहिए, और जो कॉइन्स हैं वो आज भी चलते हैं कैनेडी के, और कैनेडी को भी जो है उसको भी खत्म कर दिया। तो इस तरह से किस तरह से ये दुनिया के निजाम को अपने कंट्रोल में लेते हैं। इसीलिए आप देखें कि तेल की कीमत 1860 से लेकर के 1971-72 तक यानी तकरीबन 110-112 साल तक सिर्फ $3 रही है बैरल। उसके बाद तो जब क्राइसिस आया उसके बाद वो तेल की कीमत बढ़ी नहीं, आज भी जो भी तेल की कीमत होती है उसमें यही यूबांस और ये बड़ी बड़ी जो फैमिली होती है और ये बड़े बड़े जो सरमायेदार होते हैं उनके हाथ में होता है सब कुछ कि कहाँ कौन सा क्राइसिस पैदा करेंगे और वो जब जमा कर देंगे उसके बाद जो है फॉरन वहाँ से निकल जाएंगे और जो वहाँ का जो बैंक होता है वो बैंकरप्सी के अंदर पैदा हो जाती है और दिवालिया हो जाती है वो बैंक। इसीलिए आप भी देखें कि इसमें जो सबसे अहम चीज़ है वो ये कि ये बालफेयर डिक्लेरेशन को मैं तसला इसी करूँगा, इसका ताल्लुक भी खास माजियाती शिकंजे से ही है। बालफेयर डिक्लेरेशन जिसके बाद फलस्तीन में इसराइल का क़याम अमल में आया, यही लोग यहूदी और यही आश्कनाज़ी यहूदी
जिनका तस्करा नाम सामने के ये तुर्की के खलीफा के पास गए थे और उसे कहा था कि तुम पे बड़ा तुम बड़े मकरूज हो, तुम्हारी हुकूमत मकरूज है, हम तमाम जो हमारे पास सोना और चांदी और हमारे पास पैसा बहुत है हम तुम्हें देते हैं और तमाम पर्दा खत्म हो जाएगा, सिर्फ हमें थोड़ी सी जमीन फलस्तीन के अंदर दे दो और इस तरह तुम जो है सुकून पा जाओगे और ये तमाम परेशानी दूर हो जाएगी। तो खलीफा के बारे में आता है उसने अपने पैर के अंगूठे से मट्टी को रेंगी उनको दिया और कहा कि अगर तुम दुनिया भर की दौलत भी दे दो और अगर चाहो कि तुम इतनी सी जमीन और इतने जरबे में जाए फलस्तीन की तो मैं नहीं कर सकता। उसके बाद ये फिर बरतानिया गए और बरतानिया में जाकर के कहा कि तुम भी मकरूज हो, बरतानिया ने जो है इसको कबूल कर लिया और कहा कि हाँ जब हम जीत जाएंगे तो उसके बाद बाजवे डिक्टेशन की पूरा आप देखेंगे बाजवे डिक्टेशन आपके सामने है। इसमें बाजवे ने ये काम किया था जो उनके जमींदार था आठ फोर और वो बाजवे डिक्टेशन चलाता है उसमें यही किसी वादे के साथ कि अगर हमारे साथ दोगे तो हम तुम्हारे साथ देंगे क्योंकि तुम्हें जरूरत है पैसे की उस बुनियाद पर जो है हम तुम्हें। तो इसके बाद जब ये जीत गए तो हुआ यही कि वो फलस्तीन में जमीन दी गई। उससे पहले जिस पहले मैं आपके सामने भाग पेश कर रहा हूँ कि असल होता यह है कि ये दुनिया के अंदर क्राइसिस पैदा करते हैं और क्राइसिस पैदा करने के बाद ये जंगें होती हैं, जंगें होने के बाद ये दोनों ग्रुप को जंग कर रहे होते हैं दोनों को ये पैसा देते हैं और दोनों से वादा करते हैं कि जंग के बाद जो कुछ भी होगा अंजाम तुम्हारा हमें जो है वो सूद के साथ जो है वो रकम वापस मिलेगी। बहुत मशहूर जंग है यूरोप की वाटरलू की जंग, वाटरलू की जंग के बारे में आता है कि उसमें नेपोलियन की और इंग्लैंड की जंग हो रही थी और रॉथस्टाइन फैमिली और यहूदी और समायदार दोनों सब लगे हुए थे। वाटरलू की जंग में इंग्लैंड जीत गया और चूंकि इनकी जो इंटेलिजेंसिया थी और इनका जो कम्युनिकेशन सिस्टम था बहुत एडवांस था इन यहूदियों का और इन सरमाएदारों का, तो इनको पता चल गया कि इंग्लैंड जीत गया है। 24 घंटे पहले इनको पता चल गया इंग्लैंड के अंदर पहुंचने के बाद इन्होंने फौरन जो है वहाँ की जो एसेट्स थे और शेयर से खरीदना शुरू कर दिया। तो वहाँ इंग्लैंड भी समझा गया और सामने भी समझा गया कि शायद जो है ये कोई मसला होने वाला है, तो लोगों ने जो है सब बेचना शुरू कर दिया। तो बहुत ही कम कीमत पर इन्होंने जो लोगों ने बेच दिया। उसके बाद 24 घंटे के बाद पता चला कि इंग्लैंड जीत चुका है तो पूरा का पूरा जो है पैसा इनके पास आ गया था। यही हाल ये हुआ कि इन्होंने पैसा अफ्रीका में भी इन्होंने जब गोल्ड अफ्रीका में ताज अफ्रीका में सिस्टम अपनाया कि गोल्ड और सिल्वर सब लोग हमारे पास ही आए और कोई गोल्ड मनी नहीं सक दिया और उसके मुकाबले में हम डॉलर लेंगे और डॉलर इन्होंने उसकी वैल्यूफार वैल्यू तरह को देगी 35 डॉलर या कुछ उसके आसपास। उसके बाद जब गोल्ड इनके पास आ गया तो उसको डिवैल्यू कर दिया डॉलर को और उनके पास जो गोल्ड आया उसको जिसको महंगा कर दिया। इस तरह से ये कैसे पैदा किया जाता है दुनिया के अंदर और यही होता है कि किसी चीज़ को इस तरह बढ़ा देते हैं किसी तरह कर देते हैं। खुद आप देखें कि इनको अपने यानी उससे किस कदर मोहब्बत है इन चीज़ों से कि मुख्तलिफ मौके पर क्योंकि खास मजहबी मामला होते हैं उस मौके पर ये फैमिली जो है ये खास रोल अदा करते हैं। इसीलिए रॉथस्टाइल फैमिली की एक माँ थी उसने कहा था कि इफ माई सन्स डिडंट वांट वॉर देयर वुड बी नन। फाशिन में खुद यहाँ तक कि माफ ये होनी था और जो और बड़े बड़े जो थिंकर्स हैं जिन्होंने दुनिया के अंदर एक क्राइसिस पैदा कर किया वो भी ये होती थे। इसीलिए आप देखें कि ये जो अहराम में से तस्वीरें हैं इसमें होता है कि इनके जो हीरो हैं वो इसमें मुसा इस्लाम नहीं है बल्कि फिरौन है। इस एक पहलू को जो मुझे आपके सामने बार बार पेश करना वो ये कि जैसे आज जो सूरत हाल हो रही है उसमें जो रिसेशन हुआ है तो उसकी जो तफसीलात हैं 18 मार्च की एक रिलीज में यानी कि ये बाकायदा फेडरल रिजर्व बैंक की तरफ से बात आई है कि एक हम जो है एक ट्रिलियन डॉलर दुनिया के अंदर पब्लिश करेंगे। इनको है कि अब प्रिंटिंग प्रेस के हाथ में होगा कि जब किसी करेंसी को प्रिंट किया जाता है तो वो करेंसी जो है डिवेल हो जाती है और इन्फ्लेशन आ जाता है और महंगाई आ जाती है। इसीलिए पेट्रल शिप के लिए अल्फाज हैं जो कि यूरो पैसिफिक कैपिटल का सदर है उसने कहा है कहता ऑनली वेपन द फेड इज विलिंग टू यूज फेड मीन फेडरल रिजर्व बैंक टू यूज टू फाइट द इकोनॉमिक डाउनटर्न इज ए कंटिन्यूइंग टॉरेंट ऑफ प्योर अनडाइजेस्टेड इन्फ्लेशन। और इसीलिए फेडरल रिजर्व बैंक के सदर का ये अल्फाज है कि हम नशे के बगैर समंदर में हैं और हमें नहीं मालूम कोई रहनमाई करने वाला हमारे पास नहीं है इसीलिए हम डॉलर को डिवैल्यू करेंगे या डिवैल्यू होगा और करेंसी छापेंगे और उसके बाद ये रिसेशन दुनिया के अंदर रहेगा। एक पहलू जो और आपके सामने भाग्य पेश करने का है वो ये है कि जैसे मिसाल के तौर पर कुछ दिनों पहले तक जब
चाइना की इकोनॉमी वो आज भी जो है और मुकाबले बहुत ही फास्ट यानी कि फास्टिंग यानी कि ग्रोइंग इकोनॉमी है, तो उन्होंने अमेरिका के डॉलर के बहुत से बॉन्ड्स खरीद लिए। जब बॉन्ड्स खरीदी थे जाहिर है क्योंकि बॉन्ड्स जब खरीदे थे तो फेडरल रिजर्व बैंक, जिसके बारे में आपको पता है फेडरल रिजर्व बैंक इन्हीं सरमादारों के हाथ में है और हुकूमत से तो ये सिर्फ यानी कि हुकूमत सिर्फ मदद देते हैं और मदद देने की बुनियाद पर इसलिए पूरा इसमें एक एक पसराई थी जिसमें इसको पहले को भाग के बिछवाया था किस तरह से फेडरल रिजर्व बैंक कभी किस तरह से इस्तेमाल करते हैं और किस तरह से ये फेडरल रिजर्व बैंक के लोग कुछ नहीं कर पाते और हमारी हुकूमत इसमें कुछ नहीं कर पाती, तो कब जो है उसमें डिसीशन आता है, कब जो है डिप्रेशन आता है और कब जो है किसी चीज़ को डिवेल्यू करते हैं, कब चीज़ें डिवेल्यू बढ़ाते हैं और इसीलिए फेडरल रिजर्व बैंक के हाथ में कुछ नहीं होता यानी उस्मान में अमरीका हुकूमत के हाथ में कुछ नहीं होता, तो बॉन्ड्स खरीदे अमरीका वाले चाइना वगैरह ने। अब जब सूरत हाल में उभर रही है तो चाइना वगैरह ने बॉन्ड्स को खरीदना बंद कर दिए हैं और वो उसको जो है कैश करा रहे हैं, बुना रहे हैं, तो इनके सामने एक क्राइसिस आ गया है कि अगर चाइना ने और जापान ने और फिर हिंदुस्तान ने, क्योंकि इंडिया भी उसी लिहाज से तरक्की कर रहा है, अगर ये काम नहीं किया तो हमारे लिए बड़ा मुश्किल पैदा हो जाता है। इसीलिए यानी कि ये साधन भी हुआ कि अब ये लोग तो चाइना बन गए, यही लोग समयदार चाइना बन गए और चाइना में इसी सिस्टम को, क्योंकि पहले वहाँ चाइना में सोशलिस्ट था और उससे पहले वो दावेदार थे जो है कैपिटलिज्म के कम्युनिज्म है और वहाँ पर जो है इकॉनमी कंट्रोल्ड इकॉनमी है, लेकिन जब पूरी इनकी जब पूरे बैंक वो पूरे समाज में लेकर वहाँ बन गए हैं तो चाइना भी हर तरह से एक अंदाज कर रहे हैं। होता ये जैसे मिसाल था इनकम टैक्स, इनकम टैक्स का नाम दुनिया का नहीं था, इन्होंने इनकम टैक्स का नाम इसलिए लगा दिया कि इनकम टैक्स की बुनियाद पर पैसा हमारे पास फौरन आएगा। एक आदमी साल भर मेहनत करता है, 12 महीने इंसान जो है सर्विस करता है, 3 महीने की कम से कम अपनी इनकम जो उनको दे देता है, इनकम टैक्स में आसानी है कि फौरन निकल जाता है। इस्लाम में सेविंग टैक्स, सेविंग पे टैक्स है, इनकम पे टैक्स नहीं, इनकम तो मेरी है, सेविंग पे टैक्स, सेविंग पे टैक्स है। तो अब ये इसी की बुनियाद पर ये पूरे मनी को क्रिएट कर रहे हैं। और एक चीज जो आपके सामने है वो ये कि आर एफ आई डी यानी ये जिसे हम कहते हैं कि रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन, ये तस्वीर पहले किसी और बुनियाद पर आया कि किस तरह से मिसाल के तौर पर किताबों के अंदर लाइब्रेरी में किसी चीज़ को भी हम चेक करने के आराम से, अब दुनिया के अंदर RFID एक ऐसा सिस्टम आ रहा है जिसकी बुनियाद पर इंसान को चेक किया जा सकेगा और वो शुरू हुआ है मादियाती निज़ाम से, यानी कि मैं आज इसी सिस्टम में RFID के सिस्टम में एक रिपोर्ट पढ़ रहा था तो उसमें यहाँ तक यानी बड़ी इंटरेस्टिंग रिपोर्ट थी, उसमें कहा गया कि एक शख्स अगर किसी सुपर मार्केट के अंदर दाखिल हुआ तो चूंकि वो चिप लगाई जाएगी, सिर्फ चिप आया था, माइक्रोचिप होती है वो, तो माइक्रोचिप्स में होगा ये कि जब दुनिया जगह आ गया कि जो आइंदा का जो विजन है वो दुनिया है वो RFID की विजन की दुनिया है, जब दाखिल हुआ तो फौरन जैसे दाखिल हुआ माना जाएगा कि ये जो कस्टमर है ये किस तरह का कस्टमर है, वो जो है सिर्फ उसको के मादियाती पहलू से देखेंगे कि ये इससे पहले कितनी मरतबा यहाँ आया, ये खरीदता भी नहीं खरीदता है, उसी तरह से उसको ट्रीट करना है, उसको पूरा मॉनिटर करना है, अगर वो देखा कि ये आदमी वाकई जो है खरीदने वाला है तो उसके उसी जहाज से उसको ट्रीट करेंगे, उसके पूरी उसको उसका काबू करेंगे और देखेंगे ऐसा नहीं है तो इसे वो इग्नोर करेंगे और कुछ कर सकते हैं। तो ये तो RFID, लेकिन ये जो आँख बनी हुई है डॉलर की जो आँख, असल में ये वो तांबे का और जो है उसके शैतान का वो तस्वीर, जिसने कहा था कि मैं दुनिया को देखाऊंगा हर तरफ से, चारों तरफ से देखाऊंगा, इधर से भी उधर से भी उधर से भी हर तरफ से जो है निगरानी रखूंगा, तो ये आँख वही है, दज्जाल की आँख है, दज्जाल सिंबॉलिक अंदाज में हमेशा से रहा है और आज जो है बहुत ज्यादा है। तो RFID में आप देखें कि आप जो है चिप्स जो इंसानों की स्किन में दाखिल की जा रही है उसकी बुनियाद पर इंसान को हर जगह चेक किया जा सकता है। इसीलिए चिप्स के बारे में ये जो है रिपोर्ट आप पढ़िए जिसमें कहा गया है कि सो हाउ लॉन्ग विल इट बी बिफोर यू फाइंड एन RFID इन योर अंडरवियर, द इंडस्ट्री इज इट सेइंग बट सम एनालिसिस स्पेकुलेट दैट विद इन अ डिकेड हिफाजत, क्योंकि जिन लोगों के हाथ में दुनिया का इज़ाम है वो हफीज हैं और ना अलीम हैं, अलीम अगर वो हो भी सकते हैं तो हफीज नहीं है, वो ईमानदार नहीं है, इसलिए इस्लाम में जो पहलू उभरा हुआ है इंसान की फलाह गैर उसका मकसूद है, जबकि यहाँ इनके यहाँ दुनिया जो है सिर्फ मेटेरियलिस्टिक है कि पैदावार हो, कंज्यूमरिज्म हो, अगर दुनिया पहले
आबादी से परेशान हो रही थी और उससे मैशत नहीं बढ़ रही थी, आज दुनिया के अंदर कंज्यूमर पॉपुलेशन का फैलू बढ़ जा रहा है कि जितनी आबादी होगी इतना फायदा हमारा, इसीलिए हिंदुस्तान पहुंचो इसलिए चाइना पहुंचो। इस्लाम में तमाम इंसानों के लिए, तमाम इंसानों की तरक्की मकसद है इंक्लूसिव ग्रोथ और यहाँ पर एक खास लोगों की। और इसी तरह से इस्लाम में तसव्वुर है बैतुलमाल का, बैंक का नहीं, बैतुलमाल में हर चीज़ होती है और जो चीज़ होती है वो वादे होती है कि है ही चीज़, वहाँ पैसा हो, रुपया हो, दौलत हो और यहाँ तक के अजी के सामान हो, सब चीज़ मौजूद होती है बैतुलमाल के अंदर। सिर्फ ये चीज़ होती है कि डिजिटल इकॉनमी है, सिर्फ चीज़ें ऊपर से हो अंदर से नहीं हो। तो इस्लाम का ये पहलू है और इस्लामी जो निज़ाम है इस मुकाबले में जो शिकंजा के लोगों ने कसा है उसकी बुनियाद यही है कि चंद लोगों के हाथ में आ जाए, और यही है शैतान ने चाहा था, यही सामरी ने चाहा था। और हम अल्लाह की तरह मानते हैं कि ये जो निज़ाम जिस तरह दुनिया के अंदर आज परेशान दुनिया पूरी की पूरी, उसकी वजह यही है कि ये निज़ाम चंद सरमाएदारों के हाथ में है। इसलिए कुरान ने कहा था कि कैदा यकूना मुल्ला बैन अबनाइन को, कि दौलत चंद लोगों के हाथ में ना आ जाए, ये बुनियाद ये जो है ये दुनिया की तबाही और बर्बादी का जो है बात हो कुछ जो है वो आपके इसको देख लीजिए। ये एक स्लाइड है उसको पढ़ लें, इसमें जो है यानी कि ईरान को जब इन्वेट किया था तो जिस दिन जो है आखिरी दिन जो यानी कि वो इनका डे ऑफ यूरिन था दूस का, और जो उसके बारह 2003 में किया है तब भी डे ऑफ यूरिन था इनका, उस वक्त जो है इन्होंने फिटिंग शुरू की है जिसमें इन्होंने दाखिल मरवा दी थी। यानी इनकी ईद होती है खास ही जो इसको बाबी में जब इनको पता होती तो उसकी याद बनाते हैं।